एक ऐसी वेबसाइट का नाम बताने लगा जहाँ से आप फ्री में साउंड इफेक्ट ले सकते हैं, जैसे जी हाँ साउंड इफेक्ट ले सकते हैं नो कॉपीराइट क्लेम के बिना। तो आपको सीधा जाना है क्रोम ब्राउजर पर, क्रोम ब्राउजर के साथ सर्च करना है mixkit.com। जैसे आप सर्च करेंगे आपके सामने ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ से आप बहुत 3-4 ऑप्शन आपको देखने के यहाँ साइड में मिल जाएंगे। फिर आपको ये साउंड इफेक्ट पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर नीचे आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे। क्लियरली मैं आपको साउंड इफेक्ट दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट आपको मिल जाएंगे। सिंपली आपको यहाँ पर डाउनलोड ऑप्शन में क्लिक करके आप इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। और अपने मन से भी साउंड इफेक्ट आना चाहते हैं तो आप ये सर्च वाला ऑप्शन पर आप क्लिक करके यहाँ से कोई भी साउंड इफेक्ट अपने सर्च कर सकते हैं और यहाँ से इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक शॉर्ट को एक लाइक करना और चैनल पहले